खांसी वाली लव स्टोरी। चले। हम तो कब से तैयार हैं, तुम्ही खांसते खांसते मरे जा रहे हो। ये लो, सही बात बोली। अब देखना क्या होता है पैसा। साइकिल चलती। अबे साले साइकिल को एकदम हेलीकॉप्टर बना के रखे हो। अब हम नहीं जाएंगे तुम्हारे साइकिल पर। ये लो, अच्छा ठीक है, साइकिल पर मत बैठना, अब हम पैदल चलेंगे। रुको जरा। ये लो। हट साला, क्या ऐसे हो तो रहा है? मम्मी के घर पहुंच ही नहीं पाएंगे। साले तू अरे काहे परेशान हो रही हैं? 35 किलोमीटर तो हम चल आए हैं, बस 2 किलोमीटर और बचा है। आगे पहुंच जाता है। और अभी तो रुको। अरे ये तो वापस घर पे पहुंच ये गए। लो। हाँ सारी बात। आगे।